तो आज मैं आपको एक ऐसी पास्ता की शॉप पे लाया हूँ जहाँ पे जो भैया है वो एक साथ 100 प्लेट पास्ता लगाते हैं और वो जो 100 प्लेट है वो एक ही घंटे में खत्म हो जाती है। तो सबसे पहले भैया लेते हैं ऑयल, उसके ऊपर डालते हैं बॉइल्ड पास्ता, फिर थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी ओरिगेनो, उसके बाद डालते हैं मैगी मसाला। लगभग 10 पैकेट मैगी मसाला डालने के बाद उसके ऊपर डालते हैं पिज़्ज़ा सॉस। फिर उसको अच्छे से मिलाने के बाद भैया जी खाने के लिए सर्व कर देते हैं और ये प्लेट मात्र आपको 40 रुपये में मिल जाएगी। तो थैंक यू सो मच गाइज फॉर वॉचिंग।